तो यहाँ पे एक चीज़ आपने देख ली होगी, इसमें मतलब जो वॉशिंग मशीन है बहुत ज़्यादा भयंकर आवाज़ कर रही है, मतलब टक टक की आवाज़, एकदम ड्रम जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है बिल्कुल। मशीन जो है वो भी आगे खिसक जाती है, ये दिक्कतें आ रही हैं। तो अभी फ़िलहाल क्या है, हम इसका जो टॉप पैनल है वो हम ओपन करते हैं। आपको भी क्या है, 2 स्क्रू आगे लगे होते हैं, 2 बैक साइड, इन सबको हम जो है ओपन करते हैं। बाकी इसका जो ऊपर का टॉप कवर है उसको जो है नीचे की साइड करते हैं। फिर देखते हैं इसमें क्या कंडीशन है और आप इसको कैसे, मतलब इस वीडियो को अगर आप कंप्लीट देख लेंगे उसके बाद जो है आपके सामने अगर ये दिक्कत आ रही है तो 100% सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी सिंपल क्या है, इसका जो ड्रम है आप देख रहे हैं एक साइड बिल्कुल ही झुका है, जो कि मतलब डाउन हो गया है बिल्कुल ही आगे की साइड। तो फिलहाल यहाँ पे सबसे पहले क्या है, हमने इसका जो पैनल है वो ओपन कर दिया है। बाकी अभी क्या करते हैं, इसमें इसका जो मतलब टब है वो बाहर लेते हैं और देखते हैं क्या कंडीशन है इसमें। फ़िलहाल इसका जो गियर बॉक्स है वो भी देख लेंगे, ऐसा तो नहीं कि पानी वगैरह आ गया हो। पहले मशीन को आप देख लेना है कि मशीन जो है जहाँ पे रखी है फर्स्ट लेवल में होना चाहिए नीचे का। और उसके बाद जो है पहले हम जो है सेफ्टी कवर देखते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि सेफ्टी कवर अगर दिक्कत देता है तभी ड्रम बहुत ज़्यादा डिस्बैलेंस होता है। अभी फ़िलहाल हम इसका पल्सेटर खोल रहे हैं, इसके बाद जो है इसकी एक नट होता है वो ओपन करते हैं। नट ओपन करने के बाद जो है हम इसका ड्रम बाहर लेते हैं, क्योंकि हमें जो है एक तो हमें फॉल्ट नजर आ गया है कि इसकी लेगों में दिक्कत है, मतलब इसकी जो लेग है आगे की साइड ड्रम जो है एक साइड बहुत ज़्यादा झुका है। तो बट उससे पहले जो है हम एक बार पल्सीटर ओपन करते हैं, उसके बाद जो है इसका नट देखते हैं और इस ड्रम को पूरा बाहर लेते हैं, क्योंकि बाहर लेने का भी एक रीज़न है। वैसे हम लेग चाहें तो वैसे भी चेंज कर सकते हैं, कोई इसमें ज़्यादा वो नहीं है। बट कस्टमर ने बताया था कि हमने इससे पहले लैग चेंज करा ली है, तो उसके बारे में देखते हैं कि लैग चेंज भी कराएं, उसके बाद भी ये साउंड कर रही है मशीन। फिर जो है हमने देखा तो अभी फ़िलहाल इसकी लैग जो है इस तरीके से आप जो कैप है ये निकालें और उसके बाद जो है इस तरीके से पार कर सकते हैं। ठीक है, चारों आपको इसी तरीके से बारी बारी करना है। एक बंदा जो है ड्रम को पकड़ ले, उसके बाद जो है हल्की सी लैग उठाएंगे, उसके बाद जो है इसकी ग्रिप जो है लॉक की साइड निकाल देंगे। तो ये जो है आपको इस तरीके से बारी बारी से चारों लेग जो है इसकी बाहर ले लेनी और उसके बाद जो है इसका ड्रम जो है बाहर लेते हैं। हमने क्या इसकी वायरिंग वगैरह जो है ऑलरेडी यहाँ से हटा दी। अभी फ़िलहाल हम ड्रम लेते हैं, क्योंकि हमने जो है ड्रम बाहर लेना है और इसमें देखना है इसकी क्या दिक्कत है, जो कि लेगें भी चेंज होंगी उसके बाद भी अगर यही दिक्कत रहती क्या कंडीशन रहती। इसकी क्या ड्रेन असेंबली लगी थी तो हमने क्या उसको स्क्रू खोल दी और उसके बाद जो है इसको बाहर लेते हैं। अभी फ़िलहाल क्या है, इसका ड्रम जो है हमने बाहर ले लिया है। ड्रम बाहर लेके उसके बाद देखते हैं कि क्या कंडीशन रहती है। फ़िलहाल इसकी जो बेस है बेस भी एकदम ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इसकी जो बॉडी है वो डिसबैलेंस नहीं है, अगर बॉडी डिसबैलेंस होती है फिर भी ये दिक्कत रहती है। और अभी फ़िलहाल हम क्या करते हैं, सिंपली इसका ड्रम है जो थोड़ा उल्टा करके देखते हैं और उसके बाद जो है गियर बॉक्स क्लियर तरीके से देखते हैं। ऐसा तो नहीं कि गियर बॉक्स मतलब पानी नीचे से आ रहा है तो इस वजह से दिक्कत आ रही है। अभी फ़िलहाल यहाँ पे लेगें तो हमने लेगें जो है निकाल दिए। तो आप यहाँ पर देखें इसका गियर बॉक्स जो है वो एकदम ओके, कोई दिक्कत नहीं। मतलब ड्रम ठीक है, ड्रम भी ठीक है, गियर बॉक्स भी ठीक है, इसकी प्लेट भी ठीक है। अभी जो मेन मतलब प्रॉब्लम थी इसमें लेगों में थी, वो लेगें तो फ़िलहाल नहीं चेंज हो गई, बट इस लेगों में ये दिक्कत थी। इसकी जो मैं आगे बताऊंगा आपको, जो ब्लू वाली रहती हैं वो आगे की साइड रहती हैं। अभी फ़िलहाल हम इसको फिट करते हैं, उसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको भी वो इसमें जो दिक्कत थी वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी फ़िलहाल हम क्या करेंगे, सिंपली इसकी जो इसकी लेगें हैं वो फिट कर देंगे। फिलहाल हमने इसकी जो लेगें हैं वो फ़िलहाल इधर की उधर की हैं बस, क्योंकि आगे जो है छोटी वाली लेगें रखती हैं, जहाँ पे मतलब फ्रंट रहता है वहाँ पे छोटी लेगें होती हैं। वो मैं आपको दिखा दूंगा, उसका एक कलर कोड होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा, उससे क्या आपको एहतियात रहेगा, ध्यान रहेगा। और इसी वजह से मशीन बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस हो रही थी, मशीन बहुत ज़्यादा साउंड कर रही थी, मशीन जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर आ जा रही थी, मतलब स्पिन के दौरान ये दिक्कत आ रही। तो अभी फ़िलहाल हम क्या है, इसका जो कैफ़ है वो सारी कैफ़ हैं जो बारी बारी से जो है इसमें अटैच करते हैं। उसके बाद मशीन भी हम ऑन करके दिखाएंगे, मशीन भी इसमें मतलब जो है स्पिन के मोड पे दिखाते हैं चला। ठीक है, फिलहाल हमने क्या है यहाँ पर जो लेग हैं इसकी फिट कर दी। उसके बाद सेफ्टी कवर है इसको भी अटैच कर देते हैं इसमें। अभी फ़िलहाल मैं आपको टेम्परेली इसको मूव करके दिखाता हूँ, मतलब रन करके दिखाते हैं कि अब तो साउंड नहीं कर रही। तो सिंपली क्या है, हमने इसका जो कवर है सेफ्टी कवर ऊपर से हमने लगा दिया। अगर ये कट जाता है या जो है खटखट का कभी ये भी साउंड करता है, चूहे वगैरह काट देते हैं प्लास्टिक, तभी ये दिक्कत आती है, क्योंकि ये जो है दोनों कवर के बीच की बैलेंसिंग है। ठीक है, मतलब दोनों कवर में बैलेंस रखता है। अभी फ़िलहाल हम इसको ऑन करते हैं, यहाँ से प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे क्या है 10 पे है स्पिन। तो प्रोग्राम जो है हम सेलेक्ट करके उसके बाद जो है 10 पे इसको सेलेक्ट करके और उसके बाद जो है स्टार्ट करके हम दिखाते हैं।
तो फिलहाल हमने स्टार्ट कर देना है यहाँ से, और उसके बाद जो है स्पिन मोड पे जैसे ये ऑन होती है, ऑपरेट होती है, हम दिखाते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर एकदम अच्छे से चलने लगी, कोई दिक्कत नहीं है। मेन जो रीज़न था, मेन जो प्रॉब्लम थी, वो इससे पहले जो लैगें चेंज कराई थी उसमें थोड़ा सा फॉल्ट था, किसी ने आके चेंज की बट थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया, इसी वजह से ये दिक्कत आ रही है। अभी मैं फ़िलहाल क्या है लैग आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर क्या होता है, बैक साइड जो होती हैं लैगें होती हैं। अभी जो है फ़िलहाल मैं एक लैग लेता हूँ, उससे मैं समझाने की कोशिश करता हूँ जिससे कि आपको अच्छे समझ आ जाए। आपके सामने अगर ये दिक्कत आ रही है तो सिंपली आप इसको सॉल्व कर लें। यहाँ पर क्या है, आप देखें ब्लू कैफ है, इसके मतलब डाउन पार्ट मतलब डाउन साइड ब्लू कैफ है। यहाँ पे क्या है, वाइट है, तो वाइट वाली पीछे लगती हैं और जो ब्लू वाली होती हैं थोड़ी छोटी होती हैं वो आगे लगती हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये अपने माइंड में सेव करना है। कभी भी अगर चेंज करें तो ध्यान नहीं रहता, या फिर आप फोटो कैप्चर कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल ठीक है, बट एक बार हम सोचते हैं कि लोड भी डाल के देख लें, मतलब इसमें लोड डालेंगे तो उससे क्या क्लियर हो जाएगा। कभी कभी कुछ मशीनें ऐसी होती हैं जैसे हमने स्पिन मोड पे उसको किया, नॉर्मल अगर हम चलाते हैं ठीक है, बट लोड पे फिर भी साउंड करती है, तो उससे भी हमें ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो अभी फ़िलहाल क्या है, हम उससे पहले जो है इसे ऑफ़ करते हैं। हमने ऑन ऑफ करके इसको चेक भी कर लिया, एकदम प्रॉपर वर्क कर रही है। यहाँ पर जो लैगें हैं, हमने थोड़ा लैगों में दिक्कत थी, मतलब जो छोटी वाली थी वो पीछे लगी थी और जो बड़ी वाली थी वो आगे लगी थी। हालांकि बड़ी वाली आगे लगी होना चाहिए, मतलब जहाँ पे फ्रंट होता है इधर, जिस इधर से पीसीबी लगी होती है वहाँ पे लगी होनी चाहिए, ठीक है। और जो बड़ी वाली होती है वो पीछे रहना चाहिए, जो इसकी लैगें थी। तो फिलहाल हमने इसका जो है पल्सीटर लगा दिया है, कपड़े भी डाल दिए। अभी फ़िलहाल हम इसको ऑन करते हैं और क्या कंडीशन थी वो देखते हैं। यहाँ से फ़िलहाल हमने क्या है, इसे ऑन कर देना है और इसे स्टार्ट कर दिया है। यहाँ से पानी निकलना स्टार्ट हो गया, आप देख रहे हैं। बाकी इसका जो है कपड़े भी अच्छे से स्पिन कर रही है, कोई दिक्कत नहीं। मतलब जो नॉर्मल वाइब्रेशन होती है वही वाइब्रेशन है। अभी हम टॉप जब इसको ऊपर कवर कर देंगे, फिट कर देंगे, तो वो भी साउंड ख़त्म हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ से एक चीज़ क्लियर होगी। अगर आपके सामने ये दिक्कत आ रही है या आपकी मशीन जो है बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है, तो आप लैगे चेक करें, या फिर आपके जो जहाँ पे मशीन रखी है वो लेवल में नहीं होता है तब ये दिक्कत आती है, या फिर आपकी जो मशीन होती है बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस होती है तब ये दिक्कत आती है। तो उसके लिए आप स्टैंड ट्रॉली ले सकते हैं, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। बाकी वीडियो के नीचे भी आप देख सकते हैं, वहाँ पे भी मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा साउंड होता है, कभी कभी गियर बॉक्स ख़राब होता है। तो अगर वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर न्यू विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।